अस्सलाम वालेकुम। लैपटॉप की बैटरी खराब है आपकी तो आ जाए मेरे साथ। ये देखें, ये मेरे पास लैपटॉप की बैटरियों के सेल पड़े हैं। आप क्वांटिटी चेक कर सकते हैं कितने ज्यादा सेल हैं। ये देखें, एक छोटा सा सेटअप है हमारा जिसमें हम बैटरियां रिपेयर कर रहे हैं। इधर आके दिखाएं जरा। ये देखें, ये माशाल्लाह सेल ही सेल पड़ा हुआ है। ये देखें, ये भी सेल है। अब ये सेल कौन सा है? ड्रिल मशीन का सेल जो लैपटॉप की बैटरी में लगता है और बैटरी 3-3 घंटे बैकअप देती है। अब इधर आ जाओ, ये सेल कौन सा है? जो स्लिम बैटरी में लगता है। लैपटॉप में आजकल स्लिम सेल आ रहा है, लैपटॉप की बैटरी के अंदर स्लिम सेल लगता है जो 3-3 4-4 घंटे में बैकअप देता है। अब ये वाला सेल है GM02 XL का सेल। ये देखें, सेल 3-3 घंटे बैकअप देता है। ये सेल स्लिम बैटरी पे। लैपटॉप की बैटरी खराब है तो आप हमसे रिपेयर करवा सकते हैं। माशाल्लाह सेल का स्टॉक काफी पड़ा है। ये मेरे घर का सेटअप है, दुकान का सेटअप भी दिखाऊंगा। ये देखें, हर किस्म का साइज आपको मिल जाएगा। डिफरेंट MH, डिफरेंट कैपेसिटी, भला वो स्लिम बैटरी है भला वो स्टैंडर्ड बैटरी है। आपकी बैटरी बड़ी अच्छी रिपेयर होगी और 3 से 4 घंटे बैकअप आ जाएगा। अगर आपने बैटरी रिपेयर करानी है तो हमें से राब्ता करें। HP, Lenovo, Dell, मैकबुक की बैटरीज भी हम रिपेयर कर देते हैं। तो जल्दी से राब्ता कर सकते हैं, नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अल्लाह हाफिज।